ये कौन सा चिकन बन रहा है भाई तुम्हारा? तंदूरी चिकन। ये तंदूरी चिकन। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आप सबको मेरा प्यार भरा प्रणाम। आप सब लोग ठीक ही होंगे और हम भी ठीक हैं। तो दोस्तों, आज का व्लॉग घड़ी के बारे में होगा, क्योंकि आज बारिश का मौसम है। इधर उधर तो हम जा नहीं सकते, बारिश बहुत तेज़ हो रही है। तो आपको दिखाएंगे बारिश के मौसम में हम क्या करते हैं, कैसा होता है। तो दोस्तों, आप देखते रहिए। और मेरा नाम है शुभमास्वाल और मैं उत्तराखंड के गढ़वाल मंडल से बिलोंग करता हूँ। आपको गढ़वाल के बारे में ही ब्लॉगिंग बताता हूँ। तो दोस्तों, आप देखते रहिए। तो दोस्तों, आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए दोस्तों, प्लीज़ सपोर्ट। और आप देखिए बारिश का मौसम, हर जगह बारिश हो रही है। कहीं कहीं बर्फ़ भी पड़ गई है। बर्फबारी बहुत ज़्यादा हो रही है। सबसे अच्छा होता है आजकल सर्दियों में आग। पहाड़ों में यही सीन होता है, आग जली होगी सबके घर में। क्योंकि दोस्तों, चाहे किसी के घर में, चाहे कोई गैस पे भी खाना बनाता होगा तो आग जरूर जली होगी उसकी। और दोस्तों, अभी ये काम मिला है मेरे को, दाल को तड़के मारने हैं। प्याज काटता हूँ अभी। तो दोस्तों, अभी लहसुन छिलूंगा। तो ये मैं काट चुका हूँ लहसुन और प्याज तड़के के लिए। तो ये है, इस पे दाल लग रखी है, सीटी भी मारने लग गया है। इस पे रखा है मैंने दाल के लिए गर्म पानी। जब तक पानी गर्म होता है तब तक हम अदरक भी काट लेते हैं थोड़ा। अब डाल दिया हमने तेल। सबसे पहले डालेंगे हम 2 मिर्च। उसके बाद डालेंगे हम लहसुन। उसके बाद डालेंगे हम प्याज। उसके बाद डाल देते हैं अदरक। हेलो गाइस, बारिश का बहुत ही अच्छा नज़ारा आपको दिखाते हुए। और अभी आ रखे हम यहाँ पे, भाई जी का मकान का काम चल रहा है इधर। और इधर चल रहा है हमारा घरेलू जुगाड़। ये लग रखी है हमारी सरिया इधर
इस पे लग रखा चिकन, ये लगा रहा है यहाँ पे चिकन, अभी ये तैयार कर रहा है दूसरे सरिया पे। तो मौसम है बारिश का बाहर, तो नीचे से एक ग्राहक और पहुंच चुके हैं छाता लेके टहल के कारीगर और ये इसमें पूरा तंदूर का डिजाइन दे रखा है, यहाँ से छेद कर रखा है, ये देखिए दोस्तों। और देखिए ऊपर से यहाँ बिल्कुल वही लग रखा है, सरिया शेप वाली फीलिंग आ रही है इधर। ये कौन सा चिकन बन रहा है भाई तुम्हारा? चिकन सी कबाब भी है एक सरिया पे, और ये तंदूरी चिकन है, अफगानी चिकन है, क्रीम चिकन है, पता नहीं क्या क्या लगा रखे इन्होंने यहाँ। अरे पहाड़ों में कई जुगाड़ चल रहे हैं। ये देखो यहाँ पे पूरा तंदूर, और बाहर मौसम ऐसा, बाहर है बारिश का मौसम। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरूर कीजिए, प्लीज सपोर्ट मी। थैंक्स पूरी वीडियो देखने के लिए। आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म होता है।